नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अरूप मेरे YouTube चैनल डॉक्टर अरूप सेल्फ एंड में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। अक्सर थकावट और नाक बंद होने की वजह से काफ़ी सारे लोगों को खर्राटों की आदत बनी हुई है। खर्राटे लेने वाले लोगों को तो इसका कुछ भी पता नहीं चल पाता है, लेकिन उसके साथ वाले इंसान को काफ़ी हद तक तकलीफ उठाना पड़ता है। अक्सर खर्राटे लेने वाले लोग रात भर खर्राटे लेते रहते हैं और उसके साथ वाले इंसान जो है या परिवार के सदस्य हैं वो सो नहीं पाते और अगला दिन उन लोगों को हालत बहुत खराब हो जाती है, चिड़चिड़ा महसूस करेंगे, थकावट महसूस करेंगे, जबकि खर्राटे लेने वाले को कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अगर आपको या आपके परिवार में किसी भी सदस्य को खर्राटे से संबंधित तकलीफ है तो इस वीडियो को संपूर्ण रूप से देखें और मेरे बताए गए कुछ घरेलू नुस्खों को आप प्रयोग करके संपूर्ण रूप से अपने आप को निरोगी जरूर बना सकते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल डॉक्टर अरूप सेल्फ एंड को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपके सुझाव और आपके सवालों को कमेंट बॉक्स पे जरूर लिख करके भेजते रहें। कई बार खर्राटे लेने वाले इंसान जो है दिन हो या रात जब भी थकावट महसूस करते हैं, आँख थोड़ा सा बंद किया आवाज़ें ज़ोर ज़ोर से निकालने लग जाते हैं। तो आज मैं उसी चीज़ को पूरी तरह से ख़त्म करने के लिए कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूंगा जिसको कृपया ध्यानपूर्वक संपूर्ण रूप से सुनने के बाद फॉलो करने की कोशिश कीजिए। तो मैं उम्मीद करता हूं आप इस प्रॉब्लम से पूरी तरह से निजात जरूर पा सकते हैं। सबसे पहली चीज़ है, अगर आपको खर्राटे लेने की आदत है तो सोते वक्त अपने पायजामे के पॉकेट में एक टेनिस का बॉल जरूर डाल लें। टेनिस का बॉल डालने से जब भी आप लेटेंगे, जब आप जोर जोर से खर्राटे लेने लगेंगे तो आपके साइड चेंज करने की वजह से वो बॉल आपके शरीर में प्रेशर बिल्ड करेगा, तो आप अपने आप ही जो है एक अनकंफर्टेबल सिचुएशन में महसूस करते हुए फिर अपनी साइड को फिर चेंज कर लेंगे। अक्सर एक साइड होके कंटिन्यू सोने वाला इंसान जो है खर्राटों की आवाज़ों को जोर जोर से निकालने लगता है। तो टेनिस बॉल जेब में रखने की वजह से जब भी आप टेनिस बॉल की साइड में घूमने लगेंगे या चेंज करने लगेंगे तो उस बॉल अपने बॉडी में प्रेशर तैयार करेगा, दबाव तैयार करेगा, तो आपको पता लगेगा कि कोई चीज़ है मेरे पास में, तो आप दोबारा से कुछ समय के लिए आवाज़ निकालने की आदत धीरे धीरे ख़त्म होने लगेगा। ड्राई ठंडी रूम्स में अकेला ना सोए, कम से कम रूम में थोड़ा ह्यूमिडिटी ज़रूर होना चाहिए। खिड़कियाँ जो है पूरी तरह से बंद ना रखें, एक खिड़की ज़रूर खोल के रखना चाहिए। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो वज़न को ज़रूर घटाने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि ज़्यादा वज़नदार लोगों को खर्राटे की एक आदत बनी हुई रहती है। जिस पिलो में आप सो रहे हैं उस पिलो को 1 से 2 कर लें या पिलो का हाइट थोड़ा ऊंचा कर लें। मतलब सिराना जो है जहाँ पर आपका हेड आप डाल के सो रहे हैं वो थोड़ा सा नॉर्मली ऊंचा होना चाहिए, ऊंचा होकर के सोएं। रूम को बिल्कुल साफ सुथरा रखें। कई बार अक्सर देखा गया है रूम में कई तरह के एलर्जेंस रहते हैं, डस्ट वगैरह रहते हैं, जिसके वजह से नाक में एलर्जी तैयार होकर के भी या गले में एलर्जी तैयार होकर के भी आवाज़ें आती हैं। तो घर को बिल्कुल साफ सुथरा रखने की कोशिश करें। आप इस बात को समझने की कोशिश करें, मजाक में बिल्कुल ना लें कि आपको एक दोष है जो खर्राटे से संबंधित है, जिसके वजह से आपके परिवार वाले या आपके मित्र या आपके साथ वालों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो इस चीज़ को जब आप गंभीरता से लेंगे तभी ये तकलीफ पूरी तरह से दूर हो सकता है। इसके लिए कई तरह के हर्बल मेथड्स हैं जिसके बारे में आगे जिक्र करूंगा, उनको पालन कर सकते हैं इस बीमारी को ठीक करने के लिए। और कुछ होम्योपैथिक दवाइयाँ भी आती हैं, उनका भी प्रयोग आप करके इसको पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। कुछ तेल होते हैं जो आप वेपोराइज़र में डाल करके भाप लेने से रेगुलरली सोते वक्त में अगर भाप लेंगे तो उससे भी काफ़ी हद तक फ़ायदा होता है। जो भी आप बेड है उस बेड में जो है ये ध्यान रखिए कि आपका जो बॉडी है वो हेड से नीचे होना चाहिए, मतलब सर ऊंचा होना चाहिए, और जो पेट है और जो होल बॉडी है वो थोड़ा सा डाउनवर्ड्स होना चाहिए। प्राणायाम करने के लिए थोड़ा सा वक्त जरूर निकालिए, रेगुलरली प्राणायाम जरूर कीजिए। अब मैं कुछ प्राकृतिक नुस्खे बताऊंगा जो घर में ही मौजूद है, उन घरेलू नुस्खों से भी आपको फायदा हो सकता है। तो उनमें से सबसे पहली चीज़ है ऑलिव ऑयल, जैतून का तेल। जैतून का तेल वैसे तो खाने में बहुत स्वादिष्ट है और बहुत हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद भी है। उसके साथ साथ जो सांस संबंधी दिक्कत है
और जो जिनको स्नोरिंग की आदत है, खर्राटे लेने की आदत है, उसमें भी काफ़ी हद तक फ़ायदा होता है। तो आप रात को सोते वक्त थोड़ा सा हनी और जैतून का तेल मिला करके अगर एक एक चम्मच रोज़ाना पिएं तो ये आदत पूरी तरह से दूर हो सकता है। घी हर घर में लगभग मौजूद होता है, तो घी के 2 बूंद आप नाक में 2 बार जनरली डाल सकते हैं। इससे भी काफ़ी हद तक लोगों को फ़ायदा होता है। अक्सर नाक बंद होकर के ही लोगों के खर्राटे की आवाज़ पैदा होती है। तो टी ट्री ऑयल जो है उसके 2 से 5 बूंद जो है आप गर्म पानी में डाल करके उसका भाप आप रोज़ाना सोते वक्त आप ले सकते हैं। इससे भी आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलेगा। इलायची या इलायची का पाउडर आप पानी में मिक्स करके रोज़ाना आप दिन के वक्त में ले सकते हैं। इससे आपको काफ़ी हद तक जो है जिनको खर्राटों की आदत है ये पूरी तरह से दूर हो सकता है। हल्दी को आयुर्वेद और घर में एक रामबाण के रूप में इस्तेमाल होता है। जब से कोविड का प्रॉब्लम आया है तो आप हल्दी को जो है रोज़ाना गर्म दूध में डाल करके रोज़ाना पी सकते हैं। इससे भी खर्राटों में काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलता है। इसके साथ साथ आप हनी का प्रयोग रोज़ाना कर सकते हैं। हनी से जो है जितने भी लोगों को सांस संबंधित या गले संबंधित इन्फेक्शन है जिसके वजह से जोर से खर्राटे या स्नोरिंग की टेंडेंसी बनता है, तो ये हनी भी आप रोज़ाना 1 चम्मच ले सकते हैं। इससे भी आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा कई बार गले से संबंधित इन्फेक्शन के वजह से या नाक में साइनस के वजह से भी कई तरह के लोगों को खर्राटों का समस्या बन के आता है। तो बेहतर है कि आप नज़दीक के चिकित्सक से उनके बताए गए निर्देशानुसार जो भी दवाइयाँ हैं, विशेषकर आयुर्वेद में कुछ हर्बल मेडिसिन या होम्योपैथी में कुछ मेडिसिन आती हैं जो स्नोरिंग की दोष को पूरी तरह से दूर कर सकते हैं, तो उनको जितनी अवधि लेने के लिए कहते हैं। साथ में इन घरेलू नुस्खों को प्रयोग करके मैं उम्मीद करता हूँ पूरी तरह से इस बीमारी से निजात पा सकते हैं। आप अगर मुझसे प्रत्यक्ष रूप से मिलना चाहते हैं या कोई भी चिकित्सकीय सलाह चाहते हैं तो मेरे तीनों क्लिनिक्स के एड्रेस और मेरा व्हाट्सएप नंबर यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर में डॉक्टर अरूप कुमार दास पेज में भी उपलब्ध है। आप वहाँ से भी मुझ तक संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।